हेलो दोस्त, आज हम आपको बताने जा रहे हैं Redmi Note 3 का IMEI रिपेयर कैसे करें। ठीक है, जहाँ तक कि आप देखिए भाई दोस्त, आपको हम दिखा रहे हैं अबाउट फ़ोन में गए। देखिए Redmi का फ़ोन है और Redmi का ये Note 3 है मॉडल। ठीक है, एंड्रॉयड वर्जन 5.11 है। ठीक है, 3 GB इसका रैम है और 32 GB इंटरनल में। ठीक है, अब इसका हम IMEI चेक करते हैं। देखिए क्या है, *H06H। देखिए यहाँ पे लिखा अनेबल टू गेट IMEI। फिर से करके दिखा रहे हैं *H06H। ठीक है, देख लिया। इसका IMEI जो है इनवैलिड हो चुका है, इसके कारण से इसमें नेटवर्क नहीं आ रहा है, इमरजेंसी कॉल ही सिर्फ रह रहा है। तो इसका IMEI रिपेयर करने के लिए सबसे पहले हमको इसका बूट लोडर अनलॉक करना पड़ेगा, क्योंकि इस फ़ोन में जो है बूट लोडर लॉक है। बूट लोडर अनलॉक करना इम्पोर्टेंट है। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि बूट लोडर इसका अनलॉक कैसे करना है, वो भी ऑफलाइन मोड में। ठीक, ऑनलाइन मोड में बूट लोडर अनलॉक होता है तो उसमें 5 से 6 दिन का टाइम लग जाता है। तो ऑफलाइन मोड में हम आपको करने आज बता रहे हैं। ठीक है, तो बूट लोडर अनलॉक करने से पहले सबसे पहले करना क्या है, अबाउट फोन में जाना है। ठीक है, इसके बाद MIUI वर्जन जो है इस पर 2-3 बार क्लिक करना, 3-4 बार करते रहना। इसे देखिए जिसे हम कर रहे हैं, देखिए लिखा यू डेवलपर, यू आर नो डेवलपर लिखा गया। इसके बाद बैक जाएंगे, इसके बाद एडिशनल सेटिंग में जाना है और देखिए यहाँ पर होगा डेवलपर ऑप्शन, इसमें ओके किए। इसमें ध्यान देना ये कि इनेबल OM अनलॉक जो है वो ऑन रहना चाहिए। जिससे मान के चलिए इसको भी हम ऑफ किए, इस तरह से ऑफ हुआ, इसको ऑन किए, ऑन कर दिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर USB डबिंग है, इसको भी ऑन करना है हमको। ठीक है, ऑन कर दिए और एक ओके कर दिए। ठीक है, उसके बाद अब इसका आपका फ्लैश, इस मॉडल का आपके पास फ्लैश फाइल होना चाहिए और बूट लोडर अनलॉक का एक फाइल आता है, वो रहना चाहिए। ठीक है, तो अब फ़ोन को हम ऑफ करेंगे और फास्ट बूट में लाएंगे। हाँ तो दोस्तों, हम फास्ट बूट में कनेक्ट कर लिए फ़ोन को। अब इसको फ्लश करने जा रहे हैं। फ्लश करने में एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है उसको ध्यान में रखते हुए, ठीक है, फ्लश करना है। हम आपको जैसे बता रहे हैं, देखिए इसका फाइल जो है मेरे पास सी के अंदर है, सी में है। इसमें हम फाइल रखे हैं, देखिए स्टार नाम का फोल्डर बना के रखे हैं। इसमें है देखिए ये जो है 7230 ये वर्जन है। ठीक है, ये Redmi Note 3 का फ्लश फाइल है। इसको ओपन कर लिया और इमेज में गए। इमेज में जाने के बाद इसको मिनिमाइज कर लिए और इसका जो बूट लोडर अनलॉक का फाइल होता है वो भी आपको हम दिखा रहे हैं। अनलॉक बूट लोडर करके फाइल सेव किए हैं, ये फाइल है अनलॉक बूट लोडर। इसको ओपन करेंगे और इसमें देखिए EMMC जो लिखा हुआ है इसको कॉपी कर लेंगे। कॉपी कर लिए और उसके बाद वो जो फाइल था इसमें पेस्ट कर लेंगे। ठीक है, पेस्ट कर लेंगे। इसको देखिए पेस्ट हम कर रहे हैं, पेस्ट। इसके बाद आपको यहाँ पे पूछेगा कॉपी एंड रिप्लेस, डू नॉट कॉपी, डोंट कॉपी है तो कॉपी एंड रिप्लेस पे ओके करना है। ठीक है,
ये रिप्लेस हो गया ये फाइल और कॉपी हो गया। अब इसका फाइल सिलेक्ट कर लेना है MI फ्लश टूल में। MI फ्लश टूल में सिलेक्ट कर लेना है फाइल, सिलेक्ट कर रहे हैं, सिलेक्ट देखिए माई कंप्यूटर C ठीक है करके ओके कर दिए। अब यहाँ पे देखिए कुछ ऑप्शन है नीचे में, प्लस ऑल बैक, क्लीन ऑल लॉक, सेव यूजर डाटा, क्लीन ऑल। तो क्लीन ऑल एंड लॉक पे रहने देना, ठीक है। उसके बाद इसको फ्लैश करना है। ये MI Note 3 जो है वो IDL मोड में फ्लैश होता है, फास्ट बूट मोड में फ्लैश नहीं होता है। इसको IDL मोड में लाने के लिए इसका एक एप्लीकेशन आता है जिससे कि हम इसको IDL मोड में ला सकते हैं। यहाँ पे बूट IDL मोड है, ओके कर लिया, इसमें IDL लिखा हुआ है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं माई कंप्यूटर प्रॉपर्टीज डिवाइस मैनेजर, ठीक है। तो डिवाइस मैनेजर में देखिए अभी यहाँ पर एंड्रॉयड डिवाइस बनाया हुआ है क्योंकि ये फास्ट बूट में है। एंड्रॉयड बूट लोडर इंटरफेस सीट मेरा फास्ट बूट मोड में कनेक्ट है, ठीक है। अब इसको IDL मोड में जब करेंगे तो क्वालिकॉम का कॉम्पोर्ट बना देगा, ठीक है। IDL पे ओके कर रहे हैं, देखिए ओके किए, सेट मेरा ऑफ हो गया। और यहाँ पे देखिए पोर्ट जो है ये बन गया, ठीक है, 9008। अब इसको रिफ्रेश यहाँ पे करेंगे प्लस करने के लिए, रिफ्रेश बटन पे ओके करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मेरा जो भी कॉम्पोर्ट था बन गया। अब इस पर फ्लैश पे ओके करेंगे, फ्लैश ओके। अब देखिए मेरा फ्लैशिंग स्टार्ट हो गया दोस्त। अब फ्लैश होने देते हैं, उसके बाद फिर देखिए फ्लैशिंग प्रोसेस पे है, फ्लैशिंग हो रहा है, पूरा कंप्लीट होने देते हैं। देखिए फ्लैशिंग सक्सेस हो चुका है, ठीक है। ध्यान देने वाली बात यह है कि फ्लैशिंग सक्सेस होने के बाद सेट को हमको ऑन नहीं करना है, ठीक है। ऑन करना है तो कैसे, वॉल्यूम माइनस और पावर बटन दोनों को प्रेस करके ऑन करना है, ठीक है। वॉल्यूम माइनस और पावर बटन, वॉल्यूम माइनस को दबा कर रखना है, यानी दोबारा फिर से फास्ट बूट मोड में इसको ले जाना है, ठीक है। फास्ट बूट में आ चुका है मोड में। अगर फास्ट बूट मोड में आप नहीं ले जाते हैं, डायरेक्ट ऑन करते हैं, तो सेट सिर्फ MI दिखाएगा, ऑन होगा ऑफ होगा, ऑन होगा ऑफ होगा, यानी सिर्फ लोगो आएगा और जाएगा। तो घबराने की बात नहीं है, उसको आप फास्ट बूट मोड में फिर से डाल लीजिएगा। जैसे हम अभी देखिए कनेक्ट किए फास्ट बूट मोड में। उसके बाद अब प्रोसेस आगे क्या करना है आपको तो बता रहे हैं। देखिए जो फाइल की हम आपको भेजेंगे, अगर कोई मांगेगा तो आएंगे, तो इसमें देखिए अब एक फाइल मेरा बना हुआ है अनलॉक लिख के बना हुआ है। अनलॉक पर ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए अनलॉक बूट लोडर है बना हुआ, अनलॉक बूट लोडर पर ओके करेंगे। जैसे ओके करेंगे, ओके कर दिए, प्रोसेस लिया, ठीक है। प्रोसेस बस थोड़ा सा ही प्रोसेस लेगा। उसके बाद चेक बूट लोडर स्टेटस भी कर सकते हैं आप, ठीक है, ले लिया। उसके बाद आप सीट को आप ऑफ कर सकते हैं, ऑफ कर लीजिए, ठीक है, ऑन कर लिए। अब आपका जो MI लिखा के जो ब्लिंक कर रहा था लोगो, वो ब्लिंक नहीं करेगा, सेट अब ऑन हो जाएगा, ठीक है। ऑन जैसे आप देख पा रहे हैं ऑन हो रहा है। पूरा पहले कंप्लीट ऑन होने देते हैं, उसके बाद फिर रूट करेंगे तो फिर दिखाएंगे। वीडियो तब तक के लिए पॉज करेंगे। ये देखिए दोस्त, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ऑन हो चुका है। अब इसको हम पूरा ऑन करते हैं। देखिए फोन अब ऑन हो चुका है। इसका IMEI फिर से चेक कर रहे हैं। इस
*H06H, देखिए अनेबल टू गेट IMEI लिख दिया, ठीक है। अब इसको हमको रूट करना है, तो रूट करने से पहले ध्यान देना है, इसमें जो है देखिए मेरे पास इसका रूट फाइल हम डाउनलोड करके रखे हैं, ठीक है। देखिए ये अपडेट सुपर SU जो लिखा हुआ है उसको जो हमको सबसे पहले मेमोरी कार्ड में जो है कॉपी करके और फ़ोन में इंसर्ट कर दें, यानी फ़ोन में लगा दें, ठीक है। तो हम पहले करते हैं, चलिए मेमोरी कार्ड लगा दिए इसमें। अब इसको ऑफ कर लीजिए, जिसे पावर ऑफ कर लिए, पावर ऑफ। उसके बाद फिर से इसको फास्ट बूट मोड में डाल देना है, पावर ऑफ हो रहा है, होने दीजिए। फास्ट बूट आ गया बस, ठीक है। अब मेरे पास यहाँ पे है देखिए फ्लैश TWRP ट्रैप, ठीक है। फ्लैश ट्रैप लिखा हुआ है, इस पर ओके करेंगे, और यहाँ पे देखिए फ्लैश ट्रैप लिखा हुआ है, इस पर ओके करेंगे, डबल क्लिक देखिए। अब यहाँ पे डाउनलोडिंग बूटिंग इमेज हो रहा है, ओके हो गया, डन हो गया, ठीक है। देखिए ठीक है, जैसे वहाँ पर डन होगा सेट रिस्टार्ट होगा आपका और ऐसा दिखने लगेगा, ठीक है। तो अब इसको हम, ठीक है, इंस्टॉल करना है। देखिए ये वाला चाइनीज लैंग्वेज में लिखाता है, तो ये वाला जो ऑप्शन है इस पर ओके करेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे देखिए आ गया सारा चीज़। तो ये SD कार्ड में जो होगा वो देखना है, ठीक है। SD कार्ड का आया होगा यहाँ पे कहीं ऑप्शन, यहाँ से जो है आपको स्टोरेज सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से ओके किए, देखिए ये फ़ोन हुआ स्टोरेज, SD हुआ, ये USB स्टोरेज हुआ, यानी OTG केबल जो कनेक्ट करेंगे। SD कार्ड से हमको करना है, SD कार्ड पे ओके कर दिए, ओके कर दिए, ठीक है। देखिए अपडेट सुपर SU जीप यहाँ पे है, इस पर देखिए आप देख जैसे पा रहे हैं, ओके किए, ओके। और इसके बाद यहाँ पे स्लाइड करने बोल रहा है, इसको स्लाइड कर दिए, ठीक है। डन हो गया, बैक कर लीजिए, बैक। और इसके बाद इसको हमको रिबूट करना है, रिबूट रिकवरी बूट लोडर। देखो दोस्त चाइनीज है, पता तो नहीं चल रहा, इसे ट्राई कर लेते हैं ये क्या चीज़ है। दूसरा इसको बैक कर लेते हैं, ऑफ हो गया, फोन अब ऑन होगा, आपका फ़ोन रूट हो चुका है, फ़ोन ऑन हो गया। अब देखिए यहाँ पे सुपर यूज़र यहाँ पे आ गया, देखिए इंस्टॉल हो गया, ओके किए, यहाँ पे नो थैंक्स कर देना है, ओके, ठीक है। अब चेक करना है कि इसका USB ड्यूइंग ऑन है कि नहीं। एडिशनल सेटिंग में गए और इसके बाद यहाँ पे देखिए हो गई, नहीं है इसमें ऑप्शन। अब यहाँ से फिर से इसको एक्टिव करना पड़ेगा, MIUI वर्जन पे क्लिक करेंगे 4-5 बार, हो गया, डेवलपर मोड ऐड हो गया। यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में डेवलपर मोड होगा, डेवलपर ऑप्शन में गए और इसके बाद USB ड्यूइंग यहाँ पे देखिए लिखा हुआ, इसको ऑन करेंगे, एक्टिव कर दिए, ओके, ठीक है, एक्टिव हो गया। अब कंप्यूटर में यहाँ पोर्ट बन जाएगा, एंड्रॉयड डिवाइस इंटरफेस का, देखिए डिवाइस में एंड्रॉयड डिवाइस में देखिए यहाँ तक देख पा रहे हैं, बन गया, ठीक है। अब आपके पास कोई सा भी बॉक्स, सॉफ्टवेयर बॉक्स, UMT हो, मिरेकल बॉक्स हो, इसको ओपन कर लेना है, ठीक है।
पैन किया, उसके बाद आपको डिस्प्ले पे ऐसा कुछ दिखेगा, इस पर अलाउ पे ओके करके इस पे ओके कर देना है। ठीक है, उसके बाद जो सा भी बॉक्स हो उसमें क्वालिकॉम टैब में जाना है। क्वालिकॉम टैब दिखा रहा है आपको, देखिए QC यूनिवर्सल लिखा हुआ है UMT पे। ठीक है, इसमें गए और इसमें एक जगह देखिए लिखा हुआ है इनेबल DIG। इसी तरह से आपको मिरेकल बॉक्स में भी होगा इनेबल डायग्नोस्टिक पोर्ट या DIG लिखा होगा, जस्ट इस पर ओके करना है। ठीक है, देखिए अभी यहाँ पे कोई सा भी पोर्ट नहीं बनाया है, कोई भी पोर्ट नहीं है, सिर्फ ये एंड्रॉयड डिवाइस है और ये पोर्टेबल डिवाइस दिखा रहा है। अब इनेबल AVD पे DIG पे ओके करेंगे। किए सेट लेगा कनेक्ट, सर्च कर रहा है फ़ोन पे, ले लिया रेडमी नोट 3 रूट एक्सेस। यहाँ पे परमिशन मांगा रूट का, यहाँ पे ओके किए और ठीक है रूट एक्सेस हो गया, रूटेड। ठीक है, यहाँ पर देखिए आपका एक पोर्ट बन जाएगा। यहाँ पे देखिए पोर्ट बना लिया अपना, ये जो भी इसका था बन गया ना। ठीक है, इसका डायग्नोस्टिक पोर्ट इनेबल हो गया। अब ऊपर में हमको यहाँ पे सर्च पे स्कैन पे ओके करना है। आपका जो भी डायग्नोस्टिक पोर्ट है यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। देखिए हो गया। अब यहाँ पे IMEI ऑप्शन में जाना है, IMEI ऑप्शन में, और IMEI यहाँ पे डाल देना है जो भी IMEI डालना है। देखिए IMEI हम डाल दिए। इसके बाद यहाँ पे जो मेथड में जो है, मेथड में UMT मेथड 1 कर लेना है या फिर 2, 1 करके ही ट्राई करते हैं। पहले UMT मेथड 1 सेलेक्ट किए और अब यहाँ पे राइट है, राइट पे ओके करेंगे। अब यहाँ पे देखिए ठीक है हो गया। अब अगर हो सकता है 1 से अगर बाय मिस्टेक नहीं हुआ तो एक बार 2 से भी करके देख लीजिए, 2 और राइट। डन हो गया। अब हम सेट को रीस्टार्ट करेंगे, इसके बाद जो भी सेटिंग होगा उसका वो अप्लाई हो जाएगा। देखिए ठीक है, अब सेट को रीस्टार्ट कर रहे हैं, रीस्टार्ट सेट ऑन हो चुका है। चेक करते हैं इसका, देखिए लास्ट में 780 400 है। देखिए वहीं पे है, लास्ट का जो एक अंक रहता है वो दिखाता है। ठीक है, बस दोस्त इसी तरह से करना है। MI Note 3 का IMEI रिपेयर